हेलो गाइस, आई होप कि मैं देख पा रहा हूँ। चलो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बट आज इस वीडियो में मैं कंपैरिजन करने जा रहा हूँ अपने गोवो GoSurround 900 विद दिस वन। ये है आपके सामने माई ट्रिबिट, जो कि छोटा सा एक स्पीकर है, पोर्टेबल स्पीकर है। अब ये फेयर कंपैरिजन नहीं है, लेकिन जब मैंने एक वीडियो डाला था, जब मैंने अपना ये लिया था गोवो, तब मैंने एक वीडियो में बोला था कि इसकी क्लैरिटी उससे ज़्यादा है और मैं प्रेफर करता हूँ इसमें सॉन्ग सुनना। तो आज क्यों ना कंपैरिजन ही कर लेते हैं, बिकॉज इट्स अ चैम्प। क्योंकि इस प्राइस पैकेट में इससे अच्छी क्लैरिटी किसी भी स्पीकर की नहीं है। मतलब ऑलमोस्ट ये टॉप ऑफ द लाइन स्पीकर्स है। 2500-2600 रुपये के आसपास ये वो स्पीकर है जिसकी क्लैरिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। इवन तो बेस वगैरह उतना अच्छा नहीं है। तो यहाँ पे आज बेस का कंपैरिजन नहीं है, यहाँ कंपैरिजन है क्लैरिटी का। तो हम कुछ सॉन्ग्स प्ले करेंगे और दोनों ही स्पीकर्स को मैंने किससे लैपटॉप से कनेक्ट कर लिया है विद द हेल्प ऑफ ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लिया है। और आज ये यहाँ पे ऑन है मेरा स्पीकर एंड ये लैपटॉप वगैरह ऑन है। ये गोवो है, यहाँ पे इसका सबवूफर रखा हुआ है साइड में। मैं तो दिख नहीं रहूँगा आपको, लेकिन ये दिख रहा होगा आपको। ये सबवूफर है, ट्रिबिट भी मेरा यहाँ रेडी है, पीछे इसमें पेड़ है। ठीक है, अब 1 बाय 1 हम क्या करेंगे, सॉन्ग्स प्ले करके देखेंगे। सेम सॉन्ग प्ले करेंगे दोनों ही वूफर्स में। अभी जो है इसकी वॉल्यूम रखेंगे हम गोवो की या दोनों ही डिवाइसेस की। यहाँ से सेट कर देते हैं हम। यहाँ पे पहले 50% वॉल्यूम पे इन्हें प्ले करके देखेंगे। 50% अप्रॉक्स, यहाँ 51 हो गया। ठीक है, तो यहाँ 50% वॉल्यूम हमारी आ चुकी है और हम इसे प्ले करेंगे। और ये माइक में रख देता हूँ। पहले साउंड हम प्ले करेंगे किस में, अपने गोवो में प्ले करते हैं और फिर उसके बाद हम प्ले करेंगे अपने ट्रिबिट में। ठीक है, तो यहाँ पे मैं माइक रख देता हूँ। Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time. I'm surrendering. Hold tight. Chemicals collide. Hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Now let's increase the volume to 90%.
सो गाइस दिस वाज द साउंड कंपैरिजन। और मैं ऑल इन ऑल ये कहना चाहूँगा कि देखो, अगर आपको शॉर्ट पीरियड्स के लिए सुनना है, आपको बेस वगैरह सुनना है, थोड़ा बहुत पॉपी एकदम सुनना है ना, तो वो सुन सकते हो आप गोवो गो सराउंड। और यहाँ पे कोई ऐसा सॉन्ग नहीं था जहाँ वोकल्स एक्चुअली में टेस्ट हो पाएँ, तो मैं देखूँगा कोई और एक वीडियो ले आएँ जहाँ पे मतलब मैं सॉन्ग सर्च कर लूँ, बिकॉज NCS वगैरह में तो मिलते नहीं हैं। अब शायद कुछ ना कुछ बॉलीवुड या फिर वैसे ही कुछ चलाना पड़ेगा किसी दिन, चाहे कॉपीराइट आए चाहे कुछ भी आए, देखी जाएगी उसके बारे में। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा, अगर आपको शॉर्ट टर्म के लिए सुनना है तो गोवो की साउंड क्वालिटी एक्चुअली में काफ़ी अच्छी है, बट वही है कि अब वोकल्स वगैरह उतने अच्छे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। ऑन द अदर हैंड, अगर आपको वोकल्स वगैरह सुनने हैं तो आप ट्रिबिट वगैरह या फिर कोई भी एक अच्छा सा पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर इस प्राइस ब्रैकेट में खरीद दोगे तो वो ज़्यादा आपको बहुत, मतलब अगर आप लंबे सेशन सुनना पसंद करते हो, मतलब बहुत लॉन्ग लिसनिंग आवर्स हैं आपके, मतलब देर तक आपको सुनना म्यूज़िक पसंद है, तो वहाँ पे कोई भी एक अच्छा सा ब्लूटूथ स्पीकर, नॉट ये ट्रिबिट वगैरह भी नहीं, ट्रिबिट की साउंड एक्चुअली बहुत अच्छी है, बट यही है कि कोई भी मतलब जो भी अच्छा है, जैसे एंकर के आते हैं, ट्रिबिट है आपका, JBL वगैरह है, अगर इस प्राइस ब्रैकेट में अगर आप वो लेते हो तो वो उनकी साउंड क्वालिटी इवेंचुअली क्लैरिटी वाइज अगर बात करी जाए तो इनसे बहुत बेटर है, मतलब जो गोवो वगैरह है, आपको पता ही है। ठीक है, तो यही था साउंड कंपैरिजन, यू बी द जज। अब आपको समझ में आ गया होगा कि साउंड कैसा है गोवो का। देखो बेस वगैरह में कोई प्रॉब्लम नहीं है, इट्स लाइक अ जेम ऑफ अ स्पीकर इन दिस प्राइस ब्रैकेट, बट वहीं क्लैरिटी की अगर बात करोगे आप तो वहाँ पे मतलब ये मात खा जाता है, और इस प्राइस ब्रैकेट में एक्सपेक्ट ज़्यादा कर नहीं सकते। तो जिस प्राइस ब्रैकेट में आ रहा है वो अच्छी है, लेकिन क्लैरिटी वगैरह आपको पसंद है तो शायद मैं कहूँगा कि थोड़ा आपको ज़्यादा इन्वेस्ट करना पड़ेगा, अगर आपको सबवूफर्स वगैरह चाहिए या फिर साउंड बार चाहिए। लेकिन अगर आपको क्लैरिटी चाहिए और आपको बेस वगैरह से उतना मतलब नहीं है तो आप एक अच्छा ब्लूटूथ स्पीकर परचेज़ कर सकते हो। सो इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, सी यू एंड हैव अ ग्रेट डे, बाय बाय।